Hi everyone, main Dr. Richa Sareen hu, consultant pulmonologist. Thank you so much for liking my videos and please subscribe to my channel for future medical updates. Aaj hum baat karenge vitamin D ki, jisko sunshine vitamin bhi bolte hain. Although hamari country mein bahut sara sunshine hai, but sadly India mein 70 to 90% log vitamin D deficient hain. 84% of pregnant females vitamin D deficient hoti hain. Overall, in the whole world, more than 1 billion people have vitamin D deficiency. So, we'll talk about it in the video. Vitamin D hamari body mein intestine se absorb hota hai. Few good sources of vitamin D are fatty fishes like salmon and tuna, cod liver oil, egg yolks, mushrooms, cheese, and kuch fortified foods jaise ki soy milk, dairy products, juices and kuch cereals bhi fortified hote hain. Secondly, hamari body mein vitamin D sunlight ki exposure se bhi banta hai. Skin mein 7-dehydrocholesterol hota hai jo sunlight ki UV B rays ke exposure se vitamin D3 mein convert hota hai. Ye vitamin D3 fir liver aur kidney mein changes karke active form mein aata hai, jisko bolte hai 125 dihydroxy cholecalciferol, jo ki active form of vitamin D3 hota hai. But skin se vitamin D3 jo banta hai, wo minimum of 45 minutes of exposure to sunlight pe hota hai. And agar aapki body mein melanin zyada hai, ya fir aapne clothes pehne hue hai, ya fir aapne thick layer of sunscreen lagaya hua hai, un cases mein ye chemical reaction nahi ho pata hai. Our daily intake of vitamin D 400 to 800 international units hona chahiye. Agar aap aise countries mein rehte hain jahan pe sunlight zyada nahi hoti hai ya fir aapka sunlight pe zyada exposure nahi hota ya fir aap elderly hain to aapka at least 1000 international units per day ka vitamin D ka intake hona chahiye. Ab kuch log prone hote hain vitamin D deficiency ke more than others. These include people who are dark skinned, elderly लोग, लोग जो obese या overweight हैं, लोग जो ऐसे countries में रहते हैं जो equator से बहुत दूर है, मतलब Atlantic countries में, Arctic countries में जहाँ पे बहुत ज़्यादा cold होता है and predominantly throughout the year sunshine बहुत कम होती है, या फिर आपके activities, आपका lifestyle ऐसा है कि आपका sunlight को exposure नहीं होता है, आप हमेशा indoors रहते हैं, इसके अलावा अगर आपको कोई malabsorption problems है जैसे कि celiac disease, Crohn's disease जिसमें आपके intestine से absorption कम होता है या फिर आपको chronic liver या kidney disease है जिससे कि active form of vitamin D produce नहीं होता है तो फिर आप ज़्यादा predisposed हैं vitamin D deficiency के. ऐसे ही infants जो छोटे बच्चे होते हैं वो भी vitamin D deficiency को ज़्यादा prone होते हैं because वो mostly indoors रहते हैं. Vitamin D के receptors हमारी body के almost सारे cells में अब पाए जा रहे हैं जिसमें जाके जब vitamin D bind करता है तो वो body के different metabolic pathways में involve होता है. इसलिए अब vitamin D की importance और भी बढ़ती जा रही है because vitamin D deficiency में बहुत सारे diseases सामने आ रहे हैं. First and foremost, vitamin D बहुत essential होता है body से calcium absorb करवाने के लिए. ये skeletal growth के लिए बहुत important होता है. So vitamin D deficiency का सबसे first and foremost sign होता है fatigue, body pains, bone pains. Generally लोगों को non-specific से pains होते हैं, ribs में, chest में, tiredness होती है. ये उसका first and most common manifestation होता है. उसके अलावा vitamin D deficiency से आपकी immunity कम हो जाती है and आप ज़्यादा prone to infections होते हो. Thirdly, there is impaired wound healing. आपके wounds बहुत delayed heal होते हैं. Then, generally, it also causes an emotional low and depression and emotional low in people who have vitamin D deficiency. Then, it can also cause hair loss. Bone deficiencies के अलावा, vitamin D deficiency के कुछ serious health hazards भी होते हैं. First and foremost, cardiovascular. Vitamin D receptors fat cells के ऊपर भी होते हैं. So अगर आपके body में fat cells ज़्यादा हैं, so vitamin D उनको साथ bind करता है and
वो लिपिड प्रोडक्शन या फैट प्रोडक्शन और बढ़ाता है एंड उसका ब्रेकडाउन को कम करता है. सो दिस कॉजेज इंक्रीज्ड रिस्क ऑफ डेथ इन कार्डियोवास्कुलर पेशेंट्स. दूसरा, विटामिन डी डिफिशियंसी इंक्रीज करती है डायबिटीज मेलाइटस और इंक्रीज करती है उसमें इंसुलिन रेजिस्टेंस के, क्योंकि जो पैनक्रियास के सेल्स होते हैं वो उन पे भी विटामिन डी रिसेप्टर्स होते हैं. सो अगर विटामिन डी डेफिशिएंसी होती है सो विटामिन डी उन पे बाइंड नहीं कर पाता और इंसुलिन की प्रोडक्शन कम हो जाती है. थर्डली, विटामिन डी डेफिशिएंसी मेटाबॉलिक सिंड्रोम कॉज कराती है जिससे बॉडी में बहुत नेगेटिव चेंजेस आते हैं. फोर्थली, ये इम्पोर्टेंटली देखा गया है कि विटामिन डी प्रिवेंट करता है कैंसर सेल्स को जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई करने के लिए बाय वेरियस मैकेनिज्म्स. सो विटामिन डी के डेफिशिएंसी में देयर हैज बीन सीन दैट देयर इज इंक्रीज रिस्क ऑफ कैंसर्स एंड कैंसर पेशेंट्स में देयर इज इंक्रीज रिस्क ऑफ कैंसर सेल्स प्रोलिफरेशन. और ये भी देखा गया है कि अगर विटामिन डी डेफिशिएंसी एल्डरलीज में होती है सो उनको कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट ज़्यादा होती है, बेसिकली मेंटल एंड बिहेवियरल इम्पेयरमेंट. सो विटामिन डी एज ऑफ नाउ एक्ट्स ऑन सो मेनी ऑर्गन्स ऑफ आर बॉडी दैट इट इज नाउ एक्चुअली कंसिडर्ड एज अ हार्मोन ओनली. ये भी देखा गया है कि चांस ऑफ इन्फेक्शन लाइक टूबरकुलोसिस ज़्यादा हो जाते हैं, ऑटोइम्यून डिजीजेस ज़्यादा हो जाती हैं अगर आपको विटामिन डी डेफिशिएंसी है. तो विटामिन डी का जो टेस्टिंग होता है वो बहुत ही सिंपल होता है. अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स आ रहे हैं तो आप जाके एक ब्लड टेस्ट कराइए, उसमें आपका 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी 3 लेवल चेक होता है. अगर वो 30 से 100 के बीच में है सो आप सफिशिएंट है आपके बॉडी में विटामिन डी 3, बट अगर वो 30 नैनोग्राम्स पर ml से कम है दैट मीन्स दैट यू विटामिन डी डेफिशिएंट. हम लोग जनरली जो पेशेंट्स का कराते हैं सो बहुत ही कॉमनली हमको 6, 8, 10 ऐसे लेवल्स भी मिलते हैं विच इज़ वेरी अलार्मिंग इन अ कंट्री लाइक इंडिया. यहाँ पे इतना सनशाइन है, इतने सारे सोर्सेज हैं जैसे विटामिन डी मिल सकता है. सो अगर आपका विटामिन डी लो आता है तो उसको सप्लीमेंट करने के लिए आपको विटामिन डी के सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं जो कि टैबलेट्स, कैप्सूल्स, पाउडर्स, सिरप, ये सब के फॉर्म्स में आते हैं. अगर आपका विटामिन डी बहुत ज़्यादा लो है और आपको बहुत ज़्यादा पेन या सिम्टम्स या फ्रैक्चर्स हो रहा है सो हम आपको इंजेक्टेबल फॉर्म में भी विटामिन डी दे सकते हैं जो बहुत जल्दी मेकअप कर देता है विटामिन डी डेफिशिएंसी के लिए. जनरली विटामिन डी डेफिशिएंसी 2 मंथ्स के कोर्स ऑफ विटामिन डी पे जाके कंप्लीट होती है जिसके बाद हम फिर आपका विटामिन डी का टेस्ट कराते हैं. सो नॉट जस्ट सप्लीमेंट्स, आपको अपने डाइट में डाइटरी इनटेक ऑफ विटामिन डी भी बढ़ाना होगा जो गुड सोर्स ऑफ विटामिन डी होते हैं जैसे मैंने आपको बताया. अगर आप वेजिटेरियन हैं तो मशरूम्स लीजिए, चीज़ लीजिए, जो फोर्टिफाइड फूड्स होते हैं जैसे काफ़ी सारे सोया मिल्क, डेयरी प्रोडक्ट्स, जूसेस भी आजकल विटामिन डी फोर्टिफाइड होते हैं. जो हेल्थ ड्रिंक्स होती हैं जैसे बॉर्नविटा, बूस्ट वगैरह, उसमें भी विटामिन डी फोर्टिफिकेशन होती है तो आप ये सब भी ले सकते हैं. बच्चों को स्पेशली दीजिए, बच्चों को इनकल्केट कीजिए कि वो आउटसाइड जाके सनलाइट में प्ले करें. डॉक्टर्स रेकमेंड करते हैं कि जो इन्फेंट्स होते हैं मतलब लेस देन 1 ईयर के बच्चे उनको डेली विटामिन डी सिरप ऑगमेंट किया जाता है फॉर 1 ईयर जिससे कि उनको विटामिन डी डेफिशिएंसी ना हो. सो एक ये बहुत ही सिंपल चीज़ है जिसको आप बहुत आसानी से प्रिवेंट कर सकते हैं. एंड जो बहुत प्रेवलेंट है इस टाइम पे 80-90% पॉपुलेशन में विटामिन डी डेफिशिएंसी होना इज एन अलार्मिंग थिंग. सो प्लीज़ टेक एक्शन एंड अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स हैं प्लीज़ कॉन्टैक्ट योर डॉक्टर सो दैट वी कैन हेल्प यू. आई होप दिस वीडियो वॉज हेल्पफुल. इफ यू हैव एनी डाउट्स एंड यू कैन प्लीज़ राइट देम इन द कॉमेंट सेक्शन. स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी. थैंक यू.